Vice Admiral Mohammed Shafiq, respected Pro Rector, Rear Admiral Nasir Mahmood, alumni family, respected teachers, students, welcome all for Homecoming Alumni 2018. I am honored and humbled to be here. I am Noshad from the Bash 1999 to 2001-2002. हेलो कोई अपने अंदर जान लगाएं भाई सारे बिल्कुल डेड हैं ओके इट्स सच अ नॉस्टैल्जिया कमिंग हियर बैक इन टाइम इन बेरिया यूनिवर्सिटी आफ्टर 19 इयर्स इट्स जस्ट लाइक यू नो 20 साल पहले आई स्टिल रिमेंबर 30th नवंबर 1999 व्हेन वी शिफ्टेड इनटू द न्यू कैंपस द रीजन व्हाई आई रिमेंबर दैट डे बिकॉज इट वॉज माई बर्थडे सो एवरी मेमरी इज वेरी मच क्लियर इन माई माइंड Respectable Rector, Berry University Vice Admiral Mohammed Shafiq, respectable Pro Rector, Rear Admiral Nasir Mahmood, alumni, teachers, students, I welcome you all on behalf of Berry University Homecoming 2018-1999, 30th November. This was the first day jab ye campus bana tha. Mujhe isliye yaad hai kyunki meri birthday thi. Hum log yahan par shift hue. Such a nostalgia. और ये लग ही नहीं रहा कि 20 साल हो चुके हैं और मैं 20 साल के बाद यहाँ पर वापस आया हूँ एक एक मेमोरी हमारे दिमाग में बिल्कुल क्लियर है अभी थोड़ी देर पहले वहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं उन्होंने मुझे स्पेशली रिक्वेस्ट की कि उनका बैच LLB 2016 का है और ये चार लोग UK से आए हैं ऐसे ही है हेलो वेलकम थैंक यू सो मच थैंक यू एवरीबॉडी फॉर कमिंग एंड टेकिंग द टाइम आउट फ्रॉम योर बिजी स्केड्यूल अगर मैं आपसे पूछूं सर कि आपका नाम क्या है आप कौन है तो आप क्या कहेंगे मेरा नाम अदील है और मैं भेरियन हूँ वेरी नाइस अगर हम भी एज्यूम करें कि मैं आप सबसे पूछूं कि आप कौन है तो आप सब इस छत के नीचे अंडर वन रूफ ये कह सकते हैं कि वी आर भेरियंस सो व्हेन आई आस्क यू हु वी आर व्हाट विल यू से वी आर बिल्कुल डेड है यार क्राउड कोई जान नहीं है कोई एनर्जी नहीं है We are, शर्म करो We are, और बाहर तक आवाज जानी चाहिए गार्ड अंदर आ जाए We are, We are, We are, और तुमसे ज्यादा तो 20 साल पहले मुझ में जाना है We are, अभी ठीक करते हैं आप लोगों को थैंक यू सो मच आई अप्रिशिएट द एफर्ट्स मेड बाय संदल एंड हर डिपार्टमेंट बिकॉज आई नो मैं तीन चार दिन से यहां पर आ रहा हूं इस तरह का इवेंट कंडक्ट करना टाइम पे एग्जीक्यूट करना कितना मुश्किल है आई कैन पुट माय सेल्फ इन आवर शूज एंड आई कैन सी दैट पेन बट वेरी वेल डन क्यूडोस एंड थैंक यू एवरीबॉडी फॉर गिविंग अस द प्लेटफॉर्म टू मेक इट हैपन 1999 2002 के बाद कभी कोई
एलुमनाई डिनर 2009 तक नहीं आया, और ये बात ذاتی طور پہ میں بہت مس کرتا ہوں. جس طرح عدیل آپ لوگ سب لوگ اپنے ساتھ ایک ٹیبل پہ پرانے کلاس فیلوز بیٹھے ہیں, میرا نہیں خیال کہ ہمارے بیچ والے کبھی بعد میں اکٹھے بیٹھے. اور یہ الیمنائی ڈنر نیٹ ورکنگ کے لیے بھی بہت اچھا ہے. کارپوریٹوکریسی میں اور انٹرپرینیورشپ میں یہ کہا جاتا ہے کہ سافٹ اسکلز اور ہارڈ اسکلز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں. ٹرسٹ می, سب سے زیادہ امپورٹنٹ اسکلز سوشل نیٹورکنگ کی ہیں. میری ذاتی ریکویسٹ ہے بھائیو اور بہنوں, اب تو بہنوں بھی کہہ سکتا ہوں کہ کیونکہ آپ لوگ بہت سارے ایک دوسرے کو نہیں جانتے جس طرح میں آپ لوگوں کو نہیں جانتا, میری کوشش ہوگی کہ میں جتنے بھی پرانے دوست ہیں اور نئے دوست ہیں سب سے ملوں, تو آپ لوگ بھی اپنے آپ کو ایک دوسرے سے انٹروڈیوس کروائیں, اس اپرچونیٹی کو ہاتھ سے جانے نہ دیں. تھینک یو سو مچ. ہم فارملی آج اس کا آغاز کرتے ہیں قرآن کی تلاوت سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انسان کو وہ علم دیا جسے وہ جانتا نہ تھا. صدق اللہ العظیم. تھینک یو سو مچ. میں بہت بڑائی کر رہا تھا کہ میں بہت سینئر ہوں. آئی جسٹ سا ون آف مائی ویری اولڈ فرینڈ حبیب, وہ تو 96 کیچ کے ہیں. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. آپ تو اوپر جائیں پلیز. بڑا سٹنٹ مارا یار تم نے, بڑا سٹنٹ مارا. کیسے حمزہ آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر. السلام علیکم الامنائز, آپ لوگ کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں. رسپیکٹڈ ڈائریکٹر صاحب کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم میم سندل اور ہمارے پرو ڈائریکٹر سب الامنائے, خوش آمدید آپ کو اس شو میں. میرا نام وقاص ہاشمی ہے اور میں یہاں کا پراؤڈ الامنائے ہوں. میرا بیچ تھا 2010 سے 2014 کا اور میں نے یہاں سے ایم بی اے کیا ہوا ہے. اور ناؤ ڈیز ایم ورکنگ این مارکیٹنگ اینڈ پارٹنرشپ اسپیشلسٹ ان اوبر. اور میرے ساتھ ہے حمزہ. مائی نیم از حمزہ اشفاق اور میں بیچ میں تھا 2012 سے 2016 تک. اینڈ رائٹ ناؤ آئی ایم کرنٹلی سرونگ ان سرل بایو سائنسز. وکاس بھائی کیا خیال ہے, اسٹارٹ کیا جائے؟ میرے خیال سے اسٹارٹ کرنے سے پہلے بائک کو یہاں سے باہر کیا جائے. ہاں کدھر ہیں اعجاز بھائی؟ کدھر ہیں اعجاز بھائی یہاں پہ میرے خیال سے تھے, وہ کہاں پہ ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ ان کو یہ اعجاز بھائی, لوگ اعجاز صاحب کہاں گئے ہیں؟ اعجاز صاحب کہاں پہ ہیں؟ کوئی آ گئے ہیں؟ اعجاز بھائی ذرا بھاگ کے آئیں. بھاگ کے آ جائیں.
जी ये हमारी तरफ हाँ. से इजाज़ भाई का जो मोटरसाइकिल है हम इन्हीं को वापस करते हैं. हाँ इजाज़ भाई यूनाइटेड की बाइक आपकी हुई और तुम लोगों की हरकत की वजह से इलेक्ट्रा भी तुम्हारा हुआ. ये ऊपर से कौन बोल रहा है यार? ये कौन है? अच्छा मेरे ख्याल से ऊपर चलते हैं, ऊपर जाकर बात करते हैं. स्टेज पे आगे यार मुझे मतलब मैं क्या कहूँ, मुझे पहले तो ये बताया नहीं गया कि ये जो आपने हरकत की है होगी. उसके अलावा ये समझ आ रही थी क्योंकि मैं गूगल कर रहा था, पास्ट में कोई कोहोस्ट भी थी तो मैं समझा कोई कोहोस्ट होंगी, इसलिए मैं जेल बैग भी करके आया हूँ आज. अच्छा मेरे ख्याल से नुशाद भाई को अभी तक ये नहीं पता ये कहाँ पे हैं क्योंकि तब्दीली पाकिस्तान में नहीं भैरिया में भी आ चुकी है. अल्लाह सबसे पहले तेरी इबादत करते हैं. आपको नहीं पता तब्दीली आ गया क्योंकि मैं आ गया हूं. खान साहब वैसे आप आ ही गए हैं, मैं आपसे एक सवाल भी पूछना चाहूंगा. बिल्कुल मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है लेकिन फिर भी आज मुझे मौका मिला है. आपने 100 दिन का प्लान दिया था, वो मुझे कहीं नजर नहीं आया. वो जो प्लान था वो मैंने आखिरी 100 दिन के लिए बताया था. मुझे अच्छा. लगता है, मुझे लगता है फैमिली प्लान था. ये सीनियर है, सीनियर के साथ मैं ज्यादा मजाक नहीं कर पाऊंगा क्योंकि पता नहीं आप मुझे डांट दें. मेरे साथ आपका पहला इंटरेक्शन है. लेट्स सी, मेरे ख्याल से खान साहब आए हैं, जरा इनसे नुशाद भी बात की जाए, इनसे कोई चीजें भी पूछे जाए. पहले तो मैं ये कहूंगा कि लोग कहते हैं मैं नया आया हूं सियासत में, मैं कहना चाहता हूं मेरा स्टार्ट देखो 22 कदम का होता था. जब दिल वाले दुल्हनिया में अमरीश पुरी काजल का हाथ छोड़ता है वो भागती है, उससे भी तेज भागता था आपका भाई. और मियां नवाज शरीफ को मैं कहना चाहता हूं कि नवाज शरीफ साहब कहते हैं वोट को इज्जत दो, तो मियां साहब मैं आपको कहना चाहता हूं हमें भी वोट ही मिला है, कोई जोंग की सिम के फ्री मिनट्स नहीं मिले. कस अच्छा मैं एक चीज आपसे पूछना चाहूंगा क्योंकि खान साहब हमारे साथ आए हुए हैं और आपके मेरे ख्याल से आपके यहाँ पे टाइगर और टाइग्रेस भी बैठे होंगे, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? हाँ मुझे नजर आ रहे हैं टाइगर्स बैठे हैं, टाइगर्स भी बैठी हैं. फासला प्लीज. अच्छा अब हम चल रहे जा रहे हैं, मैं चाहूंगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे साथ हैं इस टाइम एज अ चीफ गेस्ट, तो इनसे कुछ सवालात पूछने. आपकी तरफ मेरे ख्याल से आप लोगों ने एक शिकायत सेल भी बनाया हुआ है जो कि आपको लगता है, मेरे मुझे पूरा यकीन भी है कि आपको वो शिकायत कुछ आई होंगी हमारी तरफ से, तो उसके बारे में आप कुछ हमें बताना चाहेंगे? जी जी बिल्कुल, शिकायत आती रहती हैं भैरिया यूनिवर्सिटी की तरफ से जो हमारा एरर सेल है. पहली शिकायत जो आई है वो भैरिया यूनिवर्सिटी के लड़कों की तरफ से आई है, उनको NC कैफे में जाने की इजाज़त नहीं है. वजह मैं आपको सुनो तो सही, मैं वजह बता रहा हूँ. वजह यह है कि पहले NC कैफे में जाते थे, धुआं उड़ाते थे, उसके बाद उनको वहां जाने की इजाजत नहीं दी, उनके मुंह ऐसे हो गए जैसे उनके मुंह पे काला जादू हुआ हो. तो इसके साथ साथ NC कैफे के साथ किसी और जगह से भी आई है कुछ? हाँ, आपको एक और जगह से भी आई है, वो है XC कैफे, और वो शिकायत आई है लड़कियों की तरफ से क्योंकि वहां उनको नहीं जाने दिया जाता. लड़कियां कहती हैं हम वहां के ठंडे फ्राइज कैसे खाएं, और लड़के वहां पर चटनियां एंजॉय कर रहे होते हैं. ये शिकायत भी आई है, तो इसकी वजह से इनका खून खुश्क हो जाता होगा. खून तो वाकई खुश्क हो जाता है, भैरिया ने बड़ा खून खुश्क कर दिया, ऊपर से PNS हफीज वाले भी आ जाते हैं खून लेना. आपका वैसे हमारी यहाँ पे एक ATM मशीन है बड़ी मशहूर, उसके बारे में क्या ख्याल है, आप उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? ये जो जूस जोन के साथ है, जूस जोन के साथ, हाँ बहुत फास्ट है, आप आधे घंटे से पहले बाहर नहीं आ सकते, इतनी देर में बंदा चूल्हे पे कुछ रख के आ सकता है, बहुत फास्ट है. सुने इसी दौरान ही आप पे किताब लिखी गई थी? मैं एक दिन गलती से चला गया था वो ATM मशीन में. अच्छा. मैंने कार्ड इंसर्ट किया, आधा घंटा लग गया, उस टाइम मेरी बीवी थी रिहाम, उसने किताब लिख दी कि पता नहीं कहाँ गया. ठीक हो गया, तो कोई अच्छी बात, कोई ऐसी बात मैं कहना चाहूँगा खासतौर पे मैम संदल मुफ्ती और हमारा DS से उनका शुक्रगुजार हूँ कि हमेशा की तरह वो बहुत अच्छा इवेंट करते हैं, उनके बारे में कुछ कहना चाहें मैम संदल के बारे में? मैम संदल को पहले सबसे पहले तो मैं थैंक्स कहूँगा कि आपने सामने बैठी हमने बुलाया, ये मुझे नजर आ रही हैं. हाँ
मैम सुंदल के ऑफिस में आप जाएं, आपको मैम मिले ना मिले लेकिन कबाब जरूर मिलेंगे, लाजमी कबाब मिलेंगे। उन कबाब की कोई खास बात? खास बात यह है कि उसमें कोई गोश्त तो होता नहीं है, बस दाल ही दाल होती है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। और हमारे यहाँ पे जो हमारे कुछ सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनके बारे में आप कुछ कहना चाहें? सिक्योरिटी कैसी है हमारी? मैंने लास्ट टाइम आया था तब भी मैंने कहा था कि आपका एहतसाब होगा, मैं आज फिर कहता हूँ कि आपका एहतसाब होगा, क्योंकि खसूसी लड़कों को बहुत ज़्यादा तंग किया जाता है यूनिवर्सिटी के अंदर आने में। ओके हर जगह पीछे पड़ जाते हैं। और मुझे थोड़ी देर पहले बिलावल भी आ रहा था लेकिन बिलावल को अंदर नहीं आने दिया। क्यों, बिलावल को क्यों नहीं आने दिया? उनको बुला लेते हैं, बिलावल को भी बुला लेते हैं। बुला लेते हैं बिलावल जी। बिलावल आ गए? मैं यहाँ पर आ गया हूँ तो लेकिन ये जो गार्ड्स पाए खड़े हैं ये मुझे अंदर नहीं आने देते। इशू क्या हुआ? मुझे आप इशू बताएं बिलावल। एक दफा पहले भी मैं यहाँ पर आया था और एनसी में मैं जब सुट्टा पी रहा था तो चाचा ने आके पकड़ लिया, फिर मैं एक्सी कैफे गया, वहां पर भी चाचा आ गया। चाचा कौन है, कोई इसके बारे में को पता चला आपको? पता है लेकिन पापा को बताऊंगा। ओके फिर मैं वॉशरूम में गया। मुझे पता चला था कि बिलावल को क्रिकेट बिल्कुल पसंद नहीं है, मैंने बहुत सोचा, फिर बाद में मुझे एक और सीनियर कलीग ने बताया क्योंकि उसको छक्के अच्छे नहीं लगते। आपसे बाद में बात करूं? और फिर जब मैं वॉशरूम में सिगरेट पीने गया तो वहां पर भी चाचा ने आके पकड़ लिया। पकड़ लिया मुझे। ओके ठीक है, मतलब मैं क्लियर करना चाहता हूँ क्योंकि हमारे यहाँ फैमिलीज बैठी हैं, सब बातचीत हो रही है, मैं चाह रहा हूँ कि क्लियर बात हो, किसी में गलत कोई बात ना हो, इसलिए मैं ये बात करना चाह रहा था। अच्छा अब हम चलते हैं कुछ रिकमेंडेशंस, अगर आप कोई हमारी बहरिया को देना चाहें कि हम लोग किस तरीके से इसको और बेहतर किया जा सकता है, हम कर सकते हैं। और मेरे ख्याल से खान साहब आप ही मुझे बताएंगे क्योंकि आपके पास ही कंप्लेंट्स आई हैं। मैं अगर आपको कुछ बोलता रहूं और आप मुझे अगर उस पर सजेशंस देते रहें। देखिए बेहतरी हर चीज़ में आ सकती है, आप मुझे बताएं मैं आपको लाजमी बताऊँगा। क्या कहेंगे एनसी कैफे के बारे में? एनसी कैफे मेरे ख्याल में इसकी ऑक्शन करवाई जाए ताकि जो पैसा है वो बहरिया में आए। okay. ताकि इस तरह के इवेंट्स हो सकें जो बिल्कुल रुके हुए हैं। और एक्सी कैफे के बारे में क्या ख्याल है? उसकी भी ऑक्शन करवा दें, बड़ी अच्छी बात है। और हमारे यहाँ पे एक गर्ल्स हॉस्टल है उसका? ना गर्ल्स हॉस्टल नहीं, वो रौनक है बहरिया की। अच्छा मुझे याद है दफा मैं आया था, मैं वहाँ लेट के मैं देख रहा था, बड़ा अच्छा लगता है वहाँ जा। लेकिन अब तो मैंने सुना है वो जो जहाँ पे लेटने वाली जगह वो भी खत्म हो गई। हाँ ये भी एक शिकायत आई है कि एक लॉन होता था जिसको हम लोग स्विट्जरलैंड कहते थे, वो खत्म कर दिया और एक बहुत बड़ी बिल्डिंग खड़ी कर दिया। एनसी के सामने भी छोटे छोटे पैचेस थे, कब्जा माफिया आ गया। हमारे यहाँ पे जो खूबसूरत खवातीन आती हैं सुबह सुबह, मेरे ख्याल से 4 से 5 घंटे तो यकीनन उनको लगते होंगे, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? मैं कहना चाहता हूँ जितनी खवातीन हैं, एक तो मेकअप बहुत ज़्यादा करती हैं, अगर ये थोड़ा सा पैसा कम लगाएं मेकअप खरीदने में और डैम फंड में जमा कराएं तो हम कह सकते हैं कि डैम इंशाल्लाह बना लेंगे। और दूसरा जो इनके क्लास फेलोज हैं, क्योंकि डेली नया मेकअप किया होता है, इनके क्लास फेलोज अपनी क्लास फेलोज आके कहते हैं बाजी आपकी शक्ल मेरी तो क्लास फेलोज से मिलती है, और जब ये आए तो मैं चाहता हूँ कि इनका मुंह धुलवाया जाए और तब अंदर आने दिया जाए। तो हमारी जो एक उन फैकल्टी के बारे में क्या ख्याल है जो मेरे से भी मेरे ख्याल से छोटी छोटी फैकल्टी यहाँ पे पाई जा रही हैं आजकल? भाई बंद करो यार, ये कब तक चलेगा, और भी काम कर। फैकल्टी की जो ये यंग फैकल्टी है, हाँ बिल्कुल यंग, बड़ी बड़ी गाड़ियों में आते हैं, क्या इनको आपके जीपीए की फिक्र है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। इनकी गाड़ियां बिकवाएंगे हम इंशाल्लाह, उसका क्या करेंगे? फिर बेचेंगे इंशाल्लाह, जो पैसा आएगा फिर इवेंट कराएंगे। ओके निशाद भाई आप कुछ कह रहे थे, मैं समझा नहीं। शू मतलब आप चाह रहे हैं कि हम आपको अच्छे नहीं लगे? आप साथ हैं, हम चले सर। लोगों ने आगे खाना खाना है और बहुत सारी चीजें पेंडिंग पड़ी हैं, तुम बीच में आए पता नहीं क्यों और कैसे, तो हम लोग अगर फिर आ जाना ना, हम लोग एक साइड पे खड़े हो जाते हैं, आप शुरू कर लें। ठीक है चलो गाइस, हम थोड़ी देर तक आपको दोबारा कंटिन्यू करते हैं। निशांत भाई हमारे साथ कुछ बातें करने। थैंक यू आई रिमेम्बर 99 2001 2002 में 200-250 के करीब स्टूडेंट्स होते थे,
अगर कोई एक भी बीमार हो जाता था या छुट्टी पे होता था तो हमें मालूम होता था कि ये लड़का ये लड़की नहीं आई, इतने कम लोग थे. और अभी आई एम प्राउड टू अनाउंस दैट बेरी यूनिवर्सिटी दे हैव 3 कैंपसेस एंड 16,000 प्लस स्टूडेंट्स. वाओ, वेरी वेल डन. और आई बिलीव कि बहुत सारे कैंपस खुल रहे होंगे. एक इन्फॉर्मेंट्री है बेरी के बारे में, जवाब काइंडली ऊपर कीजिए. Since its inception in 2000, Behria University has become one of Pakistan's leading institutions of learning and research. Already boasting of 3 vibrant campuses, along with more than 14,000 enrolled students, the university is a leading institution in cutting-edge natural sciences and new-age social sciences. The university's international linkages are well over 24, covering countries around the globe. Academic programs of the university are designed purely from the angle of opportunity generation for the students and production of knowledge that will integrate Pakistan into the Advanced Comity of Nations. Management Sciences, Engineering Sciences, Computer Science, Earth and Environmental Sciences are the university's forte, along with professional psychology, media studies, humanities and social sciences, maritime and legal studies, and not to forget the medical and dental sciences. Behria graduates find easy toeholds in world-class companies. This is one of the several reasons why students, even after having graduated and having moved into their professional lives, never actually leave the university. Those who register at Behria leave the university as multi-dimensional personalities. They can sing, play, research, and serve the country all at once. Behria is not just a university. It's a 3D experience of all those wonderful things that life has on offer for Pakistan's immensely talented youth. हमारे इस इवेंट के स्पॉन्सर हैं 5G. पहले भी बैलेटिंग के बारे में बताया गया था, काफ़ी लोग पूछ रहे हैं. बैलेटिंग बॉक्स वहाँ पर है, काइंडली फिल करके वहाँ पे डाल दीजिए, क्योंकि लकी ड्रॉ होगा और आप लोग मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं. थैंक यू. अभी मैं रिक्वेस्ट करूँगा सर खालिद मुमताज से एंडोमेंट फंड के बारे में, वो कुछ बताएंगे. सर प्लीज़ कम ऑन द स्टेज. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. मुझे आज एहसास हुआ कि मेरी उम्र काफ़ी हो गई है, बिकॉज स्टूडेंट ने कहा जी मैं आपसे 18 साल पहले आपसे पढ़ा था. सो आई थिंक आई एम ग्रोइंग ओल्ड विद बेरिया यूनिवर्सिटी. एंड व्हेन यू ग्रो ओल्ड विद इंस्टीट्यूशन देर आर सर्टेन थिंग्स प्रॉब्ली दे गेट एंट्रेंच इन टू यू, एंड आई वॉन्ट टू कम्युनिकेट दोज थिंग्स टू यू. वन, द यूनिवर्सिटी हैज़ ग्रोन इन टू अ मेच्योर इंस्टीट्यूशन नाउ. दो वी हैव 3 कैंपसेस, 16,000 स्टूडेंट्स. A university is now actually trying to become a strategy center for I can say beyond just student body. Pertinent to mention here that I direct LDC nowadays, and I would like to introduce university's outreach program. University is trying to reach its stakeholders through establishing institutions which can really reach to the stakeholders. LDC is one which is Leadership Development Center, and it is the consulting and training arm for university. Being alumni, you are in industry, and we would request you to grant us, help us in developing inroads with industry. Secondly, Behria University now realizes that the university needs to establish a brand. And to establish a brand, we have recently established a directorate for marketing. And wherever Shahid Haksab is, I would like to him to request him to stand up, and maybe students can see you. Shahid Haksab is there. Shahid Saab joined university back in 2008, maybe 2 years later than me, and has been a very instrumental personality in giving us certain strategy outlines. He was also heading LDC before I did. And Shahid Saab would be looking for establishing inroads into the industry. And then most important thing, we have also established Behria University Endowment Fund. I think that is a big achievement by university. We have established a Behria University Endowment Fund Trust
That trust has a governing body, board of trustees, which would run Bere University Endowment Fund. And I would be very open about this, that universities are not run on tuition fee globally. Universities have parallel source of incomes, and those source of incomes come to university in terms of endowment. And all the established universities in the world use their alumni to get endowments into that endowment fund. Since all of you are here, I would like to request you that we'll be reaching you shortly in the coming months, and we'll request you to help us in developing inroads. Inroads regarding introducing university to the circles where we can tap funding sources. And these funding sources would be used to expand university into new horizons, not only meeting its operational expenses, but developing new campuses, new disciplines, attracting new talent, and making this university a better place. And I once again thank all of you for joining us here. And please remember us that we'll grow together, you and university. Thank you very much. Now I may request humbly Rector Saab, if he can come on stage and have few words with us. Thank you, sir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Distinguished graduates, respected members of management and faculty, ladies and gentlemen, Assalamu Alaikum. It's indeed my profound pleasure and honor to extend a very warm welcome to our all ex-graduates and their lady wives. I'm happy to see the Bereans joining us in quite a good number today in today's homecoming celebrations at Islamabad campus. And I hope that today's interaction will be lively and very useful, and this function will ultimately turn out to be a memorable one. I strongly feel that such alumni get-togethers are very significant in a number of ways. On one hand, I am sure it would give you nostalgic feelings, take you back in time, down the memory lane, when you meet your old friends and colleagues and recollect your experiences of university life. While on the other hand, it gives us a unique opportunity to know about the growth and professional successes of our alumni. Let me assure you that we are not stopping here and are determined to strive harder, to go even higher with the mission to produce graduates of top quality who would signify higher standards of the practicing Muslims, a proud Pakistani, and above all, hardcore professionals. Beria is and will, inshallah, not be a name only, but a brand to reckon with. Ladies and gentlemen, we believe that alumni are a major asset and strength, and can play a pivotal role in supporting us towards successful achievement of our mission. How can you contribute? I think there are four major areas. Two are outwardly related to your workplaces, and two are inwardly related to the Bere University, where you can support your ex-institution in a significant way. The first and foremost is that you are our brand ambassador. Institution is known by its product, its quality, and demand in the market. Your conduct and professionalism will build the public perception of us. More the number of success stories of our alumni, the more would be and higher would be the image of your institution. In addition, your conscious efforts to project Bere University as the best academic institution of higher learning will go a long way in improving our strategic branding. Secondly, you can greatly help us
in raising endowment fund. As explained just now, we have established endowment fund. Traditionally, the world over, alumni have been instrumental in helping their universities. So we look forward to your active support in raising funds for the endowment fund. Thirdly, you can significantly assist us in modifying our curricula and in building the academia industry linkages. Your continuous feedback based on your corporate experience can help in improving and modifying the curricula of various programs, bringing it in line with our current market trends. And lastly, you can be an immense source of inspiration and support for our students. I believe that alumni are an effective role model and can be readily accepted by the students' community. You can therefore assist in strengthening confidence, improving motivation, and inculcating right culture of skill development. My dear friends, in nutshell, let me say, the students are permanent stakeholders, whereas management and faculty keep changing. Hence, it is the alumni who have to play a vibrant and dynamic role to promote the interest of your university. We at the university are eager to maintain a healthy, cordial, and strong relationship with our alumni, of which the Berea University is rightly proud of. Before concluding, I would like to commend the efforts of Management Islamabad Campus, the Office of the Student Affairs, and all the volunteers and sponsors who worked hard to make this function a success. In the end, I thank you all for joining us today to make the event colorful. I wish you best of luck and best of all the successes in your lives. Thank you all. Berea University, Zindabad, Pakistan, Paindabad. Thank you, sir. Thank you for your time. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much. May I invite Sindhil, Director of Student Affairs, on stage for distribution of shields among Berea alumni. Assalamu alaikum, everyone. Good evening, all my seniors, colleagues, and dear Berea University graduates. It's been wonderful to see you all here at this momentum event. I feel happy and honored to announce that we started this tradition of alumni homecoming from the last 10 years. So it's our 10th alumni dinner, which is on the regular basis. And I still remember when we firstly started this alumni homecoming, it was hardly gathering of 300. But mashallah, this year we get registration of more than 2,000 alumni. That's a big achievement on part of Berea University management. And I can only say at this point, welcome back home, because we feel like that this is your second home. A special thank to all my seniors, especially Rector Berea University, Vice Admiral Mohammad Shafiq Saab, Pro-Rector, Rear Admiral Nasir Mahmood, and all my seniors who has given their continuous support to strengthen alumni network at this university. Dear alumni, we have tried our level best to give you all the available resources in your second home. We allow alumni, they can use our gymnasium facility, library facility, faculty cafeteria, so that we can see you more often at our premises. All you need to get alumni cards to use this facility. For that matter, you can contact our student support center from where you can get this alumni card. Berea University made you proud today, whatever you are right now in your field. Now this is the time to pay back the university. Be at your second home frequently, add your inputs to bring us more inputs.
Berea Alumni Association body, which was selected almost 2 years back, is now completing its second year. And I really want to appreciate them and give them a good gesture in term of awarding them with the souvenirs. For that matter, I'll request Pro-Rector Berea University, Rear Admiral Nasir Mahmood Saab, to please come on stage and give a token of appreciation to our alumni body members. I request all the alumni association body if they all come on stage so that we can give them. Adil Sheikh, President Alumni Association. Nasir Malik Saab, Senior Vice President. Shehzad Ahmed Saab, Vice President, Alumni Association. Alina Rana, I think she's not at the moment here. Hira Muzaffar, Marketing Manager. Tehmoon Nabeel, Event Manager. Shehraz Mansoor, Finance Manager. Salman Paracha, Chapter Head, Punjab. Saeed Arif Khan, Chapter Head, KPK. Madhya Naseem, she is a Chapter Head, International. We'll be right back.
Now the next segment is very interesting. क्योंकि कुछ मिलने वाला है भाई. May I invite Mr. Usman Khan. He is the ex-Bahrain. He is the CEO of 5G Properties, which is the prime sponsor of this event. He would be coming on stage, if I may request, he can. He would be distributing some files of Capital Smart City. Rest the details he would be telling you. Mr. Usman, can you please come on stage? May I invite Rector once again with Usman, if he can come on stage. Thank you. प्लॉट की फाइल है भाई. सो दिस इज इन्हीं का निकला है. ये क्या हो रहा है सर? इट्स मोहम्मद. हू इज मोहम्मद उस्मान? सो आई 34 आई सी एन आई सी 341-01-429-34303. मुबारक हो उस्मान. आप किस बैच के हैं? 12. यस. बहुत बहुत मुबारक हो. थैंक यू फॉर कमिंग. Thank you, sir. Thank you for coming. Thank you, Usman. 5G seems a very nice project. Good luck to you. Good luck, everyone. Thank you. And Mubarak ho Usman ko, jinka plot nikla hai. Very well done. Iske baad maine mujhe nahi pata kya karna hai. Jinhone karna hai, wo mujhe nazar nahi aa rahe. Hello. Hamza, Vikas, yahan par maujood hai? Ji ji, main aapke paas hi hu. Main aapke saath. Hello. Acha. Wo Hamza part 2 hai wahan pe. Bhaijan ko please pani pilaen. Yeah, hello. थोड़ी सी वॉल्यूम. थैंक यू सो मच. ऐसी मुझे आवाज़ चाहिए पीछे से भी, क्योंकि पीछे वाली आवाम नहायत ही सुस्त लग रही है. मुझे आप ये बताएं आप क्या खा कर आए हैं, ताकि मैं उन्हें भी वो चीज़ें दूं. ये चीज़ तो काइंडली आप लोग पीछे से भी जो आवाम है वो भी कुछ जोश अपने अंदर लाए और कुछ करें. वैसे उस्मान साहब जिनका प्लॉट निकला उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप? हाँ बिल्कुल. सबसे पहले तो उनको थैंक यू, और उनसे हम पूछेंगे कि एक मरला हमें भी मिल जाए, एक टांग पे खड़े हो जाएंगे. एक एक मरला हमें चाहिए, और तो हमें कुछ नहीं चाहिए. और मैं चाहूँगा कि अब हम लोग ऑडियंस की तरफ भी आएँ, क्योंकि ऑडियंस के साथ कुछ चिट चैट हो, उनसे पूछा जाए, कोई गिफ्ट हैम्पर्स हैं आप लोगों के लिए भी. सबसे पहले मैं थैंक्स करूँगा 5G प्रॉपर्टीज़ का, जिन्होंने एक प्लॉट आप लोगों को दिया और उसमें से आप लोगों में से उस्मान साहब ने लिया. और अब हम चाहेंगे कि हमारे पास गिफ्ट हैम्पर्स हैं 5G प्रॉपर्टीज से, और उसके साथ बी सोशल हमारा एक है स्पॉन्सर, और साथ पार्क एसोसिएट है. उनके अब गिफ्ट हैम्पर आप लोगों में आएंगे, बांटेंगे, जिसमें हम लोग कुछ सवाल टीचर से भी पूछेंगे, अपने अलमनाइज से भी पूछेंगे, कपल्स भी हमारे यहाँ काफ़ी आए हुए हैं उनसे भी पूछेंगे. तो हमजा क्यों नीचे चलते? बिल्कुल स्टार्ट कीजिए. अशर्स को मैं कहूँगा कि साथ आ जाएं. हाँ, अशर से मैं कहूँगा कि अपने साथ वो गिफ्ट हैम्पर्स लें प्लीज़. तो इस वक्त मेरे साथ हमजा आप हैं. हेलो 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 हेलो
चले अब हम चलते हैं ऑडियंस की तरफ, जिसमें हमजा आप मेरे साथ चलेंगे या कोई और आ रहा है? नहीं नहीं मैं ही चलूंगा साथ आप, ठीक है? किसी को बुलाना है तो बुला लेते हैं, तो खान साहब को बुला लें, मेरे ख्याल से खान साहब साथ चले, दोबारा खान को, हाँ खान आ जाए उसमें सबसे ज्यादा ऑडियंस, फिर भी चले आया तो मजा, मेरे ख्याल से आवाज वैसे यहाँ से भाई की जोश में आ रही है, पहले उनके पास जाना चाहिए क्योंकि उनका बनता है वैसे, हाँ पहले इधर ही चलते हैं, लेट्स मूव। अच्छा तो वैसे खान साहब मुझे अब ये बताएं कि आपने वैसे पिछले 5 सालों में किया क्या है? हमने पिछले 5 सालों में क्या किया, आप केपीके की जाके नर्सेस देख लें, अच्छा पेशेंट देख ही आता ठीक हो जाता उनको, कोई खास बात, और पंजाब की नर्सें कहती हैं ड्रिप लगवानी है तो लगवाओ नहीं तो मैं खुद ही पी जाऊंगी, ये तो है हमारे पंजाब की, लेकिन मैं वैसे पहले भाई हैं इनके जोश को मैं दाद देता हूँ, इनके लिए एक तालियां हो जाए क्योंकि मुझे लग रहा है पूरे बहरिया में यही सही जोश हिले बंदे, बहुत ज्यादा ही जोश है भाई में, मेरे में भी इतना जोश नहीं है। अच्छा तो मेरे भाई आप आ गए हैं, प्लीज आपसे थोड़ी बातचीत करेंगे, मुझे अपने बारे में इंट्रोड्यूस करें, आप यहाँ से क्या करते रहे हैं और क्या करके जा रहे हैं और आजकल क्या कर रहे हैं? LLB ग्रेजुएट हूँ 2016 में, अभी गुजरात में जो है वो वकासाई लॉ एसोसिएट के नाम से जो है वो लॉ फर्म बनाई है, उस पर काम कर रहे हैं। तो आपका बैच कौन सा था? 16। अच्छा मतलब आप अभी रिसेंटली ग्रेजुएट हैं? हाँ जी, 2 साल हो गए हैं रिसेंटली, तभी ऐसी जोश है, नहीं ये रिसेंटली कहलाता है, खून गरम अभी। सही सही सही, ठीक, इनसे कुछ सवाल पूछते हैं, चलें इनसे सवाल पूछते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा चीख रहे हैं तो मेरे ख्याल में कोई सिंगिंग शिंगिंग हो जाए, सिंगिंग नहीं नहीं जो जवाब नहीं, फिर आपसे कोई गाना सुना जाए ताकि आप लोग, अगर क्या ख्याल है, भागने दें, मैं तो चाह रहा हूँ भागे, वैसे भी नहीं काम के, बोल तो कुछ नहीं रहे, ना शोर मचा रहे ना कुछ कर रहे हैं ये लोग, चले गाना हो जाए भाइयों वाला, लेकिन मतलब भाइयों वाला गाना हो, देखें जब भी आप किसी से कहें ना कि गाना सुना सारा जोश बैठ जाता है, मैंने जान के कहा था मुझे गाना सुना, भाई ऐसे नहीं अभी गाएंगे, गाए ना पहली बार जिंदगी में गाने वाला, किसका है ये तुमको इंतजार, मैं हूं ना, देख लो इधर को एक बार, मैं हूं ना, खामोश क्यों हो, जो भी कहना है कहो, इनको गिफ्ट एम्पर दो, आगे चलो आगे चलो, गलत हो गया भाई ये। अच्छा मुझे यार शेख साहब भी हमारे साथ हैं, शेख साहब से मैं बातचीत करूंगा कि शेख साहब हमें क्या कहते हैं, शेख साहब आप यहाँ पे बहरिया में आके कैसा महसूस कर रहे हैं? मैं कहता हूँ जे खुदा की कसम मैं सत्यानाश हो गया बहरिया का। क्यों? ये पहले तो पार्किंग जो है वो बिल्कुल ही खत्म कर दिया, अच्छा वो इतना पीछे जफर गेट वाली साइड पर ले गए, मुझे आप चले बाकी इस बातें छोड़ें, आप तो मतलब रो ही रहे हैं जब से आए हैं, अभी कुछ दिन हुए हैं आप लोग रो रहे हैं, आप रेलवे पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं तो बहरिया के लिए कुछ आपने सोचा है? हम इंशाल्लाह जी एक बहरिया रेलवे एक्सप्रेस चला रहे हैं जो कि स्टूडेंट्स को OC से NC और XC लेके जाएगी। बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जी, मैं बड़ा अप्रिशिएट करूंगा, इसमें फासला नहीं होगा, ठीक हो गया ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। आई हम आगे चलते हैं, मेरे ख्याल से हम लोग बहरियन कपल्स की तरफ चलते हैं, मुझे दो कपल्स चाहिए, एक वो कपल जो के बहरियन ही हो, मतलब के लड़की भी यहाँ से पढ़ी है और लड़का भी यहाँ से पढ़ा हुआ है, अच्छा चले एक आपको बुला लें आप आ जाएं, और मैं बल्कि एक पीछे से भी बुलाऊंगा, एक वो कपल जो बहरिया का कपल नहीं है, वॉलंटरली जो भी आना चाहे आगे आ सकता है, उठना पड़ेगा आप लोगों को, हाँ बस यहाँ पे यहीं पे होगा, कोई कपल आए, एक तो हमारे पास वॉलंटियरली आ जाए, मुझे पहले दूसरा कपल चाहिए जो बहरिया का नहीं है, वो हाथ मत उठाए यहाँ पे आ जाए, ये मुझे लग रहा है बीवी से डर रहे हैं अपनी, कुछ है ऐसे ही मुझे लगता है ना, या बीवी हाथ पकड़ के रोक रही है या हस्बैंड हाथ पकड़ के रोक रहे हैं, कह रही घर जाओ फिर तुम्हें मैं बताती हूँ, चले मेरे ख्याल से पहले जो बहरियन कपल है उन्हें बुला लिया जाए, हाँ तैमूर भाई आप आएंगे और भाभी, भाभी भी मुझे पता है, नहीं नहीं प्लीज आप साथ आए, और मजे की बात यह कि हमारे आप अलमनाए केवन मैनेजर भी हैं और भाभी जो है आप भी यहीं से पढ़ी हुई हैं, तो जी जी दोनों, और वैसे पहले तो मुझे आप इंट्रोड्यूस अपने आप को कराएं कि आप क्या करते हैं। आई एम बेसिकली एन RJ, अ बैंकर, एंड आई हैव स्टडीड फ्रॉम बहरिया, एंड आई एम रियली प्राउड दैट आई हैव स्टडीड फ्रॉम बहरिया, एंड माय वाइफ इज अ बैंकर एज वेल, शी इज आल्सो अ बहरियन, बट ये RJ नहीं है।
गुड टू सी यू बोथ हियर. बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके. मैं चाहूँगा वैसे पहले तो मुझे आप एक चीज़ ये बताएं, हमजा मेरे ख्याल से आपसे वो सवाल पूछेंगे, आप भाभी से यकीनन प्यार करते हैं. जाहिर सी बात है, शादी की है. मुझे कंफ्यूज लग रहे हैं लेकिन मैंने कहा फिर भी पूछ लूं. ब्रो शादी तभी करते हैं जब प्यार हो. ठीक है हमजा, आप सवाल पूछना चाहें कि किस हद तक. इस हद तक के. अच्छा मेरा आपसे सवाल ये है कि मुझे बताइए कि आप भाभी से कितना प्यार करते हैं. आपको ऑप्शंस देते हैं. ऑप्शन ए इतना, ऑप्शन बी इतना, ऑप्शन सी इतना, या फिर ऑप्शन डी इतना. ये वाला ये शाहरुख खान करके वो इतना तो नहीं ये शाहरुख खान वाला स्टाइल था वो. हाँ नहीं बताएं जरा थोड़ा करके बताएं, भाभी की तरफ देख के करके बताएं ना. नहीं यार शर्म आती है. घर जाके बीवी ने कह रहा है इतने रोमांटिक शक्ल. अब आप प्लीज जरा भाभी को दीजिएगा माइक, उनसे भी पूछ लें कि वो क्या करती हैं. प्लीज भाभी जी. आई एम वर्किंग विद स्टैंड चार्टर्ड बैंक. और आपने यहां से क्या पढ़ा हुआ है? आई डन माय बीबीए एंड एमबीए दोनों यहां. नहीं तो मतलब ये क्या था? ये बस यही था. ठीक हो गया. आप भाभी अब मैं चाहूंगा ये कि आप अपने हस्बैंड के लिए अपनी इसी प्यारी सी आवाज में एक सॉन्ग डेडिकेट करें. बिल्कुल नहीं, मुझे पता है. मैं इसलिए मैं कहना चाह रहा हूँ कि एक होना चाहिए. नहीं अल्फाज गाना ना गाए, आप शेर सुना दें. आप सुना दें. बहुत अच्छा. वो वैसे तो एक कॉमेडियन का एक बेसिकली शेर है वो. इट्स ऑन कॉलेज लाइफ ऑन यूनिवर्सिटी लाइफ एंड इट गोज समथिंग लाइक दिस कि वो तितली की तरह आई और मेरी जिंदगी को बाफ कर गई, जितने मेरे नापाक थे इरादे उन्हें भी पाक कर गए. वाह वाह वाह, क्लैपिंग होनी चाहिए जी इनके लिए, जोरदार क्लैपिंग. और इनको 5G प्रॉपर्टीज की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स आप दोनों के लिए. नहीं नहीं मैं चाहूंगा कि यहाँ जो हमारी ऑडियंस आए हैं उनमें से सवाल पूछा जाए. अच्छा मुझे एक वो कपल चाहिए जो नॉन बैरियन है. प्लीज शर्माए बिल्कुल मत, आप सामने आए. कुछ भी नहीं कहूंगा, बहुत शरीफ लड़का हूं मैं, सिर्फ मैं सवालात पूछूंगा आप लोगों से. और मैं चाहूंगा कि आप आ जाए यहाँ पे प्लीज. ये साइड से हाथ खड़ा, यहाँ से आ रहे, मेरे ख्याल से उनके पास जाया जाए, पास तो नहीं उठेंगे वो लोग. जी जी प्लीज. अच्छा हु इज द वन? आप लोग भी? नहीं ये हैं लेकिन मुझे साथ मिल इतने भी निकाले ना. नहीं तो आप दोनों, आप तो? और कोई जो वॉलंटियरली आना चाहे हमारे पास? मेरे ख्याल से हमें आगे चलना चाहिए, कोई भी आना नहीं चाहता. चलें अब एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं, इन्हीं को बुला लेते फिर. आपकी फीमेल गायें? नहीं इस तरह नहीं होगा. हाँ, फीमेल नहीं. होनी चाहिए. इस तरह तो मेरी भी थी चले गई. आ जाए जी प्लीज आए आगे सामने मेरे साथ पे. आ जाइए. अच्छा बैठे भी मजे की बात ये कि आमने सामने के पता ना चले हम कपल हैं, लेकिन हाशमी को सब समझ आ जाती है क्योंकि हाशमी सुरमा लगाता है. यार ये वाली बात नहीं करनी यहाँ पे, ठीक है? ये स्क्रिप्ट नहीं था, ठीक है? ये वाली बात नहीं करनी प्लीज. आगे जाना. अच्छा अब आप लोगों से सवाल एक मैं ये करूँगा कि मुझे आप लोग पहले तो अपने बारे में बताएं कि आप लोग क्या करते हैं और यहाँ पे आप लोगों ने क्या किया, फिर उसके बाद हम आगे बात. MBA मार्केटिंग 2013 में. मैम आपने? I've done my MBA, not from here. अच्छा तो आप लोगों को कितना अर्सा हो गया यहाँ पे? 2017 में कंप्लीट 16. अच्छा आप दोनों ने यहीं से पढ़ा है. बड़ी वैसे हैरानी वाली बात है लेकिन आप जिस तरह शर्मा रहे थे यकीन जाने. मैं पहले आपको भाभी समझा लेकिन बाद में मैंने उनको देखा मुझे तब मुझे भी आज ही पता लगा. चले आप लोगों अपने दूसरे एक दूसरे की कोई भी खास बात बता सकते हैं कि ऑब्वियसली आप लोग क्लास फेलो थे तो कोई ऐसी बात जो आपको बहुत अच्छी लगती हो कि भाई ये इसमें ये चीज़ बहुत अच्छी थी, ये आदत बहुत अच्छी थी, वो आप शेयर कर सकते हैं. आज मैं ठीक हो गया. मैम आप?
شام جو ہیں بہت ریسپانسبلٹی لائک ہی یوز ٹو ٹیک دی ریسپانسبلٹی اینڈ اس کو فلفل بھی بہت اچھا کرتے تھے. چلیں جی بیسٹ آف لک آپ دونوں کے لیے. اگر نہیں ہے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن آپ لوگوں کے لیے گفٹ ہیمپر میرے خیال سے پاک ایسوسیٹس کی طرف سے ان کو گفٹ ہیمپر دیے جائیں. 5G پراپرٹیز کی طرف سے چلیں ایک اور گفٹ ہیمپر آپ لوگوں کے لیے. اب ہم چلتے ہیں صرف فیمیلس کی طرف جو کہ مجھے کہاں پہ ہیں جی, اس طرف ہیں اور چھپ کے بیٹھی ہیں. کہاں پر ہیں؟ کوئی دیکھ ہی نہیں. فیمیلس کے اوپر کوئی چیز آپ نے میرے خیال سے کچھ کہا؟ وہ آپ نے گانا سنا کمار سونو کا؟ نہیں, وہ لڑکی تو مجھے بہت یاد آتی ہے لیکن کیا کیا جائے. کہاں بیٹھی ہیں یار؟ وہ بہت ہرڈلز ہیں ان کے بیچ میں. ہاں, اور لڑکیوں کے لیے تو میں ہرڈلز پار کر کے آؤں گا. تارے گراؤ میرے پاؤں میں, گراؤ میں نیچے گروں بالکل. بالکل وہ لڑکی ہاں جی یاد آتی ہے. یہ میں ہمیش کی آواز میں گا رہا ہوں. اچھا, یہ لڑکی بھاگ ہی نہ جائے. اچھا, مجھے ایک فیمیل چاہیے, بلکہ میں آپ سے بات کروں گا. آپ پلیز, آپ نے یہاں سے کیا کیا ہوا ہے, مجھے اپنے بارے میں تھوڑا انٹروڈکشن دیں. I have done graduation from here اور doing MSIR. اور ابھی آپ کیا کر رہی ہیں آج کل؟ کل یہاں پہ جاب بھی کر رہی ہوں, ورکنگ ایز ٹی اے ٹو ڈائریکٹر کیمپس. اوکے, دیٹس گریٹ. تو ماشاء اللہ آپ پڑھی لکھی ہیں. میں آپ سے ایک سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ میں آپ کو ایک جملہ بتاؤں گا انگلش کا, آپ نے اس کو پنجابی میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, بہت سمپل ہے کہ مطلب کوئی اس میں کوئی مشکل ہے ہی نہیں. اگر کسی لڑکے نے بتا دیا, کسی اور نے بتا دیا, گفٹ ہیمپر ادھر چلا جائے گا. اچھا, جملہ یہ ہے کہ اٹس ریننگ, اٹس ریننگ, پلیز ڈونٹ گو ٹو نائٹ. اس کو آپ نے پنجابی میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. اٹس ریننگ, پلیز ڈونٹ گو ٹو نائٹ. بارش ہو رہی ہے پنجابی میں, پنجابی میں بتا رہے ہیں. کوئی ہے جو بتا سکے؟ کون بتائے گا؟ لڑکا بتا دیں, لڑکا بتا دیں پلیز. وہ اوپر کے پیچھے بھائی ہیں, ان سے پوچھ لیتے ہیں. لیکن میں ان سے بات کرنے پہ ان کو گفٹ ہیمپر لازمی دوں گا. ان کو 5G پراپرٹیز کی طرف سے ان کو بھی گفٹ ہیمپر دیا جائے. جی برو, آپ مجھے پہلے تو اپنے بارے میں بتائیں, پھر میں آپ سے سوالات پوچھتا ہوں جو یہ سوال ہیں. اور یقیناً مجھے یقین ہے کہ آپ کو اس کا جواب آتا ہوگا. اپنے بارے میں بتائیں اور آپ کیا کرتے ہیں؟ حسن کامران, اور بزنس ہے میرا ریئل اسٹیٹ کا. کس نام سے؟ بس نام تو نہیں ہے, بس گھر بناتے بیچتے ہیں. اچھا, گھر بناتے بیچتے. اچھا, جملہ میں نے یہ بولا تھا کہ اٹس ریننگ, پلیز ڈونٹ گو ٹو نائٹ. اس کو پنجابی میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. بارش ہوندی پئی ہے, اج راتی نہ جائیں. نہیں, بات ویسے ان کی ٹھیک ہے, کچھ حد تک ٹھیک ہے. ویسے کسی نے, شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ پہندی ہے برسات میں نہ جاویں اج رات میں. تو یہ ان کو ایک گفٹ ہیمپر دیا جائے پاک ایسوسیٹ کی طرف سے. یہ آپ کے لیے گفٹ ہیمپر ہے نا؟ اچھا, اب میں میل بھی ہو چکے ہیں, فیمیل بھی ہو چکے ہیں, کپلز بھی ہو چکے ہیں. میں اب ٹیچرس کی طرف جاؤں گا. مجھے کچھ ٹیچرس کی ٹیبلز بھی نظر آ رہی ہیں, اور ٹیچر سے بھی سوال پوچھنا چاہوں گا کیونکہ ٹیچرس کے بنا ہم ادھورے ہیں. اور آج میں بھی اگر اس جگہ پہ کھڑا ہوں, اپنے ریسپیکٹڈ ٹیچرس کی وجہ سے کھڑا ہوں. انہوں نے مجھے کانفیڈنس دیا اور آج میں اس حد تک آیا. میم سندل بھی میری ٹیچر ہی ہیں, میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں. انہوں نے مجھے کانفیڈنس دیا کہ وکاس آپ آج ہوسٹ کریں گے, حالانکہ میں اس لائق نہیں کہ میں یہاں پہ کھڑا ہو سکوں. لیکن میں ابھی جو ٹیچرز ڈھونڈنا چاہتا ہوں, وہ میں ڈھونڈنا چاہتا ہوں انگلش کے ٹیچرز. انگلش کے ٹیچرز کہاں ہیں؟ میل بھی ہو سکتے ہیں, فیمیلز بھی ہو سکتے ہیں. انگلش کے ٹیچرز کہاں پہ بیٹھے ہیں؟ میم ہما وقار, میم طوبا, میم شیرازہ, اینی ون ہیئر؟ اچھا, آپ جانتے ہو انہیں؟ ہاں ہاں, میں بالکل جانتا. بیٹھے ہیں. اوکے, چلیں میم انگلش کی ٹیچر. لیکن میم کی ہاتھ نہیں اوپر کر رہی, مجھے ہاتھ پلیز ذرا اوپر کر کے بتائیں انگلش کی ٹیچرز کون کون ہیں. اچھا, میم ہیں یہاں پہ. تو میرے خیال سے حمزہ آپ کنٹینیو کریں گے ان کے ساتھ. میں کنٹینیو کروں گا پلیز. السلام علیکم, دن بھر کی اہم ترین خبروں, تبصروں پر تذیوں کے ساتھ میں ہوں کامران خان. جی ہاں, فیلڈ رپورٹنگ میں میرے 25 کروڑ سال, 32.5 لاکھ سے زیادہ بیکار تحقیقاتی رپورٹ ہے. میں آپ سے یہ سوال پوچھوں گا کہ چھوٹی اے بی سی ڈی بڑی اے بی سی ڈی سے کتنی چھوٹی ہے؟
आपकी ऑप्शंस अगर आप चाहती हैं तो मैं आपको वो भी दे सकता हूं। आपकी ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए 1.5 साल, ऑप्शन नंबर बी, जी जी मैम, ऑप्शन नंबर बी 2 साल, ऑप्शन नंबर सी 3 साल, या फिर ऑप्शन नंबर डी मुझे इंग्लिश नहीं आती। नहीं, मुझे इंग्लिश तो आती है लेकिन मेरे पास इसका बेहतर आंसर है मैम। ओके, सो द डिफरेंस बिटवीन कैपिटल अल्फाबेट्स एंड स्मॉल अल्फाबेट्स इज दैट कैपिटल अल्फाबेट्स आर लाइक द हेड ऑफ द फैमिली, दे स्टार्ट एंड देन दे डिसअपीयर। ओके, यस, एंड देन दे से टू द स्मॉल लेटर्स के हम शुरू कर रहे हैं, आगे तुम संभाल लेना। बड़ा बड़ा अच्छा जवाब दिया है इनका। एंड एंड व्हाट डू स्मॉल अल्फाबेट्स गेट इन द एंड? फुल स्टॉप। फुल स्टॉप, वेरी नाइस। समझा, वैसे आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। कौन सा देना है मैम को? ये फाइव प्रॉपर्टीज का मैम, प्रॉपर्टीज का गिफ्ट देंगे आप? अच्छा, इस यहाँ से मैं एक चीज और कंटिन्यू करूंगा। मैं चाहूंगा कि यहाँ पे जिस तरह हमारे अभी सब टीचर्स बैठे हैं और उन्हीं के स्टूडेंट्स भी हैं, स्टूडेंट्स आप लोग मुझे सुन रहे हैं यकीनन, मैं ये चाहूंगा कि आज इस जगह पे हमारे पास मौका है, हम अपने टीचर्स को रिस्पेक्ट दे सकें। हम लोग, मैं चाहूंगा कि एक मिनट के लिए आप लोग प्लीज सब अपनी अपनी सीटों पे खड़े हो जाएं, एक स्टैंडिंग ओवेशन हो जाए टीचर्स के लिए, हमारे टीचर्स के लिए, क्योंकि इनकी बदौलत आज हम सब यहाँ पे दोबारा इकट्ठे हुए हैं, और इनके लिए प्लीज जितनी जोर से आप बजा सकते हैं अपने टीचर्स के लिए, यहाँ पे एक तालियां होनी चाहिए, क्योंकि मेरे बड़े रिस्पेक्टिव टीचर्स यहाँ पे बैठे हैं और मैं इंशाल्लाह शो के बाद उनसे मिलूंगा अभी। थैंक यू सो मच टीचर्स कि आप लोगों की वजह से हम सब यहाँ तक पहुँचे हैं, और अगर आप लोग हमें ऐसे मत नहीं पढ़ाते तो हम लोग यहाँ तक ना पहुँचते। अब हम जाएंगे सेकेंडली, इसको थोड़ा सा हम लोग जरा फास्ट रैप अप करेंगे। मैं चाहूँगा हमारी अलुमनाई एसोसिएशन यहाँ पे बैठी हैं, उनसे भी एक बात की जाए, उनसे भी कुछ सवाल पूछा जाए, उनको भी गिफ्ट हैम्पर दिया जाए। और उनमें मेरे सामने एक प्यारी दोशीज़ा, उन्होंने मेरे तब पहले ही देख लिया, मेरे ख्याल से मैं आप लोगों को इग्नोर करने जा रहा हूँ, सॉरी अदील भाई वगैरह। हीरा, कैसी हैं आप और क्या कर रही हैं आजकल आप? वकास, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू वेरी मच। मैं मेपल लीफ सीमेंट में जॉब कर रही हूँ और मैंने एमबीए यहां से किया मार्केटिंग में। मतलब आपसे भी कुछ सवाल पूछा जा सकता है? मैं ये आपको एक जुमला दूंगा, मतलब एक दो लफ्ज दूंगा, आपने क्या करना है कि उसको एक जुमले में इस्तेमाल करना है, जुमला मजे का होना चाहिए, और फिर आपके लिए गिफ्ट हैम्पर भी है। पहले बताएं गिफ्ट में क्या मिलेगा? गिफ्ट में ख्याल से कैश प्राइस डिस्काउंट वाउचर है और पाक एसोसिएट्स की तरफ से। अच्छा, तो जुमला लफ्ज ये है, अगर मगर को आपने जुमले में इस्तेमाल करना है, अगर मगर। ओके, वकास अगर मैं चली गई ना तो मेरे मगर मत आना। कैसा दिया वकास? हाँ, नहीं दिया अच्छा। मैं बताता हूँ, मेरी वाइफ यहाँ बैठी है, मुझे जाने नहीं देंगी, आप बैठ जाएं प्लीज। इनको जी पार्क एसोसिएट की तरफ से गिफ्ट हैम्पर दिया जाए। बिल्कुल, थैंक यू। अच्छा, अगला अब हम लोग जो हैं जा रहे हैं बहरिया के सिंगर्स माइट भी हमारे पास यहाँ पे आए हों, क्योंकि हमारे बहरिया ने बहुत अच्छे अच्छे सिंगर्स निकाले हैं पास्ट में, जिस तरह उमर जसवाल और अंजिक माजिद, उसके बाद अनीसुल हसन हो गया, अनीसुल हसन भी है। तो मैं चाहूंगा अगर कोई हमारा भी यहाँ पे बहरियन सिंगर मौजूद हो, एनीवन नहीं है तो मैं आगे चलूंगा, मैं अब ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। अनीसुल हसन या अंजिक माजिद कोई आया हुआ है? नहीं आया कोई। चले, मेरे ख्याल से कोई नहीं है, लेकिन मैं एक सवाल लाजमी पूछना चाहूंगा। जी सर, अच्छा तो मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ। एक सवाल आप लोगों से मैं जो पूछना चाहूँगा, जो कि है कि क्योंकि हम लोग सब बहरियन हैं और मैं पूछना चाहूँगा कि हमें कितनी इन्फॉर्मेशन है बहरिया से रिलेटेड, कोई मुझे ये बता सकता है कि बहरिया का फाउंडर जो रेक्टर हैं उनका नाम, उनके लिए भी कैश प्राइज? सबसे पहले रेक्टर बहरिया के कोई बता सके? गूगल कर लें, आपके पास 30 सेकेंड है आपके पास। मैं चाहूंगा कि अलुमनाय से हट के कोई मुझे बताए। सर वहाब, जी सर प्लीज। वाइस एडमिरल मसूद बियाबानी। जवाब बिल्कुल सही है और इनके लिए कैश प्राइज है पाक एसोसिएट की तरफ से। थैंक यू सो मच सर।
سر کافی پرانے لگ رہے ہیں مجھے، اس وقت درخت بھی نہیں ہوتے تھے بحریہ میں. اچھا حمزہ. جی جی. یار میری بات سنو. وکاس پلیز مجھے چھوڑ دیں. کیا مطلب میری جان؟ پلیز مجھے چھوڑ دیں. اس بات کا مطلب کیا ہے مجھے نہیں سمجھ آ رہا. رابعہ کیا مطلب یہ مجھے سمجھ نہیں آئی. ویسے پلیز مجھے چھوڑ دیں وکاس. ہوا کیا ہے؟ سردی بہت ہو گئی ہے یار. تو اس میں اس کا کیا تعلق ہے؟ مجھے یہ چیز نہیں سمجھ آ رہی. پلیز مجھے چھوڑ دیں. چل یار میں چھوڑ دیتا ہوں. مجھے لیکن ایک چیز بتانا پڑے گا، اگر مجھے چھوڑ دوں گا اس سے ہوگا کیا؟ مجھے بہت مزہ آئے گا. یار بہت نوٹی ہو، قسم سے بہت نوٹی ہو یار. اچھا تو ابھی ہم چلتے ہیں اگلے کوشچنس کی طرف. نوشاد بھائی بھی آ چکے ہیں. جی نوشاد بھائی آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. ایک تو مطلب ہمارے پاس یہی علمنائے ہو گئے، ٹھیک ہو گئے. مجھے ساتھ دو سینئر علمنائز چاہیے ابھی. پلیز اگر جو بھی دو مجھے سینئر علمنائز چاہیے. حبیب تو مجھ سے بھی سینئر ہے، جسٹ سو ہم. حبیب اف یو کین کم وی پلیز ڈونٹ اونلی شیئر دی سیم ہیئر سٹائل. جی حبیب بھائی کہاں پہ ہیں؟ سیم بیچ. اور ایک سینئر میرے خیال سے عدیل بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں. عدیل بھائی پلیز آپ بھی یہاں پہ. عدیل بھائی آ جائیں. السلام علیکم، کیسے ہیں حبیب بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. عدیل بھائی، حبیب بھائی اور نوشاد بھائی. اچھا میں یہ چاہوں گا کہ آپ لوگ، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ ہم سے پہلے آپ بحریہ میں آئے اور آپ لوگوں نے بہت ہمارا سے زیادہ آپ لوگوں کا ایکسپیرینس ہے، پہلے تو آپ یہ ایک اور آ گئے ہیں. اچھا ایک اور بحرین بھی آئے، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں، آپ بھی آئیں. اب میں یہ جاننا چاہوں گا ایک تو کہ آپ لوگ کیا کرتے ہیں ماشاء اللہ، اور اس کے بعد میں یہ جاننا چاہوں گا آپ لوگوں کی کیا بیسٹ میموریز ہیں بحریہ یونیورسٹی کو لے کر. پلیز عدیل بھائی سے اسٹارٹ کرتے ہیں. وکاس میری بیسٹ میموریز اگر آپ کہیں گے تو ہم نے اسٹارٹ کیا تھا بحریہ کالج سے، جب ایوننگ میں کلاسز ہوتی تھیں فرام 2:30 ٹل 8:30، اور تین سیمسٹرز وہاں پڑھنے کے بعد فورتھ سیمسٹر میں جب انسٹیٹیوٹ کی بلڈنگ بنی 99 میں تو ہم یہاں شفٹ ہوئے تھے، اور اس وقت آپ کا ایوننگ بیچ نہیں ہوتا تھا، تو اس وقت کا ایوننگ بیچ کالج کا ہم مارننگ میں یہاں آ گئے تھے. اینڈ دیٹ نوشاد بھی میرے خیال سے ایگری کریں گے، یہ ایک میری اچھی میموری رہی. اور عدیل بھائی آپ کیا کر رہے ہیں آج کل، ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے. میں بیسیکلی نیشنل ٹیکنالوجی فنڈ اگنائٹ منسٹری آف آئی ٹی میں ہیڈ کر رہا ہوں گورنمنٹ ریلیشنز ڈپارٹمنٹ کو. تھینک یو سو مچ عدیل بھائی کے لیے زوردار تالیاں جی. ہمارے یہ علمنائے کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. اب حبیب بھائی سے بات کریں گے. حبیب بھائی آپ کیا کرتے ہیں اور آپ نے بحریہ سے کیا کیا؟ تھینک یو ویری مچ. میں نے بحریہ سے پہلے بیچلرس کیا کمپیوٹر سائنس میں، پھر ماسٹرس کیا کمپیوٹر سائنس میں، پھر ایم بی اے بھی کیا. تو تین چار چیزیں. زوردار تالیاں جی ان کے لیے، یہ پکے بحریہ ہیں. میں کام کرتا ہوں یونائٹیڈ نیشنز ورلڈ فوڈ پروگرام کے لیے. ہیڈ کوارٹرز ہمارا روم میں ہے، اور آئی ایم اے سپلائی چینز ڈیٹا انالیٹکس اسپیشلسٹ. میموری جو ہے وہ ایکچولی نوشاد بار بار کہہ رہے ہیں کہ میں اس سے پہلے کہا ہوں، یہ ہم سے بھی پہلے کہا ہے. آئی ڈونٹ نو اف ہی ہیز شیئرڈ دیٹ ٹائم ود یو گائز. ایک میموری نوشاد کی ہے، اس زمانے میں یونیفارم ہوتے تھے اور بڑی اسٹرکٹنیس ہوتی تھی بحریہ میں. تو ایک دن ان کو خیال آیا مینجمنٹ کو کہ ٹائی بھی لگا کے آئیں سب. تو انہوں نے نوٹس میں یہ نہیں بتایا کہاں لگانی ہے. تو ان کا بیچ جو تھا وہ سر پہ ٹائی پہن کے آئے تھے. نہیں یہ انٹینشنلی تھا. یہ انٹینشنلی تھا اینڈ دے کڈ ناٹ چیلنج اٹ، کہ اٹ واز مس کمیونیکیشن فرام دیئر سائڈ. تو دوز ور گڈ ٹائمز، یاد آتے ہیں. اینڈ آئی ایم ویری ہیپی کہ دس ہیز گرون انٹو اے بگ فیملی. تھینک یو. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ بالکل. تھینک یو سو مچ بھائی. ابھی بھائی کے لیے بھی زوردار تالیاں جی پلیز. جی سر آپ مجھے اپنا نام بتائیے پلیز. جی السلام علیکم، تھینک یو فار انوائٹنگ می ہیئر. مائی نیم از محمد علی، آئی ایم ورکنگ ان پاکستان اسٹیٹ ٹیلی کمپنی ایز اے ٹیریٹری انچارج. دا بیسٹ میموری جو، سوری یار حکان مجھے بتانی ہوگی. ہمارا ایک دوست ہے آج ہمارے ساتھ بھی بیٹھا ہوا ہے، تو ہم ہمیشہ پریزنٹیشن اکٹھے دیتے تھے. وی آر ایکچولی فور ممبرس نا فار ایوری پریزنٹیشن ان ہول مائی ایم بی اے پروگرام. تو وہ اس کام شام نہیں کرتا تھا، بس یہ ہے کہ اس نے ہمیں ٹریٹ دینی ہوتی تھی. تو وہ تین ٹریٹس اس کی پینڈنگ تھی،
तो हमने कहा यार एक प्रेजेंटेशन, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, तो फोर्थ प्रेजेंटेशन है उसको हमने इनवाइट कर लिया, उसकी स्लाइड्स उड़ा दी पीछे से. तो वो प्रेजेंटेशन दे रहा है तो वो मैम पूछ रही हैं, सॉरी आई फॉरगॉट हर नेम मैम का, तो वो कहते हैं मैम दिस इज माय प्रेजेंटेशन. वो कहती हैं कहाँ, तो मैं हमें वादे देता रहा, अरे किधर है मेरी प्रेजेंटेशन. तो ये मेरी बेस्ट मेमोरी. थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी. के लिए भी जोरदार तालियां भाई जन के लिए भी प्लीज. मेरे ख्याल से अब नुशाद भाई के पास तो बहुत सारी होनी चाहिए. हाँ, मेरे पास बहुत सारी मेमोरीज हैं यार, जितनी भी बयान करूँ कम है, बट मैं बोर नहीं करना चाहता. जो यूनिफॉर्म की हबीब ने बात की, थैंक यू फॉर टेलिंग दैट. उस वक्त हमें ये लगता था कि यूनिफॉर्म, ब्लू ड्रेस पेंट, वाइट शर्ट, इवन अगर हम लोग यू नो वाइट सॉक्स ना पहन के आते थे तो चीफ साहब हमें बाहर भेज देते थे, इतनी ज़्यादा सख्ती थी. लेकिन हम लोग कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पा रहे थे बिकॉज वो ज़माना, उससे पहले ज़ियाउल हक साहब का ज़माना गुजरा था, कोई एजुकेशन थी नहीं. हमने कहा यूनिवर्सिटी में जाएंगे, बड़े हीरो बनेंगे, लेकिन हम तो चार साल तक यूनिफॉर्म में ही रहे. हम लोग इवन ब्लू जीन्स पहन के आते थे तो हमें फिर बाहर निकाल दिया जाता था. उस ब्लू कलर की वजह का इम्पैक्ट ये है कि बाय डिफ़ॉल्ट हमेशा ब्लू ही सिलेक्ट करना पड़ता. सो एनीवेज, एक दफ़ा हम लोग पुराने कैंपस में अदील बाहर चले गए स्मोकिंग करने के लिए, और बड़ा अच्छा मौसम था, बारिश इन्जॉय कर रहे थे. नेवल पुलिस पकड़ के ले गई, वो भी हमें नहीं पता था कि ऐसा भी हो सकता है कॉलेज में. तो बहुत सारी मेमोरीज हैं, लेकिन आई थिंक इट वॉज द बेस्ट डेज ऑफ आर लाइफ. लाइक ब्रायन एडम्स सेड, समर ऑफ 69 फॉर मी बेरी यूनिवर्सिटी इज लाइक नवंबर रेन ऑफ गन्स एंड रोजेज. फॉर मी बेरी यूनिवर्सिटी इज नींद आती नहीं ऑफ जुनून. फॉर मी बेरी यूनिवर्सिटी इज सो मैनी थिंग्स बिकॉज हमने हाई स्कूल स्किप किया था. जिस तरह वेस्टर्न सोसाइटीज में हाई स्कूल होता है, हमें तो वो अपॉर्चुनिटी बेरी यूनिवर्सिटी में मिली. सो दीज मेमरीज आर कार्व्ड ऑन आर सोल्स एंड आर हार्ट. एंड आई थैंक यू to all my teachers. I always believed that we are the sub total of five of our teachers. Us zamane mein I don't know madam salma aayi hui hai ki nahi aayi hui. Mujhe asthma ka problem hota tha aur madam salma wahab sahab to mujhe track pe bhi milte rehte hain. Aur abhi aap log koi keh rahe the, hamza keh raha tha ki sir bahut purane hai, beta tum inke sath zara track pe jao. You know ye fire trial pe jaate hain aur sardiyon mein subah fajar ke baad hote hain. So sir, hats off. Thank you every teacher. Thank you so much. God bless you all. Thank you so much alumni, हमारे seniors, इन सब के लिए भी gift hamper. सब के लिए social और Park Associates की तरफ से इन सब के लिए एक gift hamper है. ये please आप लोगों के लिए. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much for sharing the wonderful memories. मेरा ख्याल से नुशाद भी stage पे चलते हैं और थोड़ा आपसे एक दो बातें करके इसको जरा वाइंड अप करते हैं. मेमोरीज के बाद मैं ये कह सकता हूँ खोलो खादो. अभी हम खाने की तरफ जाएंगे और हम स्टेज पे जाते हैं. एक जरा एक दो बातें मैं नुशाद भाई से भी करना चाहूंगा और फिर उसके बाद आप लोग पेट शेट भरें. अच्छा, मैं सब आखिरी बात करने से पहले मैं ख्वाजा आसिफ साहब को बुलाऊंगा स्टेज पे कि वो स्टेज पे आए, हमें कुछ बातचीत करें और नुशाद भाई से ख्वाजा आसिफ भी सवाल पूछें तो अच्छी बात है, और फिर हम इस तरफ खाने की तरफ चलेंगे. ये जो है मैं जो है समझता हूँ इज्जत जो है वो तो आने जाने वाली चीज़ है, इक्तदार हमेशा रहना चाहिए. और मैं नुशाद साहब जो है उनसे मैं सवाल पूछूंगा कि ये जो मूवी थी मम्मी रिटर्न्स, इसमें मम्मी क्यों रिटर्न हुई? क्योंकि डैडी तो रिटायर हो नहीं सकते. नहीं, आपकी ऑप्शन यह है क्योंकि कोई शर्म होती है, ऑप्शन बी है कोई हया होती है, या ऑप्शन सी है कोई एथिक्स होते हैं. ऑप्शन डी है मुझे क्यों निकाला. चलें जी, मेरा ख्याल से निकालेंगे तो आज तक हमारे पास जवाब नहीं आएगा, लेकिन मेरे ख्याल से नवीद भाई ने खाना जरूर निकाल दिया है और आप लोग अपना प्लीज खाना एंजॉय करें और फिर उसके बाद यकीनन आप लोगों के लिए हम लोगों ने उसके बाद इंशाल्लाह एक म्यूजिकल नाइट होगी जिसमें जिस तरह शाउट आउट से आप सारों को पता लग गया होगा, मोहसिन हैदर अब्बास विल बी परफॉर्मिंग. तो जल्दी से खाना खाएं फिर इंशाल्लाह एंजॉय करते हैं, हजम भी तो करना ना खाना. थैंक यू सो मच. तक
कोई जो मिला तो मुझे ऐसा लगता था जैसे मेरी सारी दुनिया में गीतों की रुत और रंगों की बरका खुशबू की आंधी है। महकी हुई सी अब सारी फिजाएं, कोई हुई सी अब सारी दिशाएं, बदली हुई सी अब सारी अदाएं, कोई हुई सी अब सारी दिशाएं, जागी उमंगे हैं धड़क रहा है दिल, सांसों में तूफा, होंठों पे नगमे हैं, आंखों में सपने, सपनों में बीते हुए सारे वो लम्हे, जब कोई आया था नजरों पे छाया था दिल में समाया था, कैसे मैं बताऊं तुम्हें कैसा उसे पाया, प्यार से चेहरे पे बिखरी तो जुल्फे तो ऐसा लगता था जैसे कोहरे के पीछे एक लौंस में दुला हुआ फूल खिला, जैसे बादल में एक चांद छुपा है और झांक रहा है, रात के पर्दे में एक सवेरा है, रोशन रोशन आंखों में सपनों का सागर, जिसमें प्रेम सितारों की चादर जैसे चनक रही, लहरों लहरों बात करे तो जैसे मोती बरसे, जैसे कहीं चांदी की पायल गूंजे, जैसे कहीं शीशे के जाम गिरे और छन से टूटे, जैसे कोई छुपके सितार बजाए, जैसे कोई चांदनी रात में गाए, जैसे कोई हौले से पास बुलाए, कैसी मीठी बातें थी वो, कैसी मुलाकात थी वो, जब मैंने जाना था नजरों से कैसे पिघलते हैं दिल और आरज़ू पाती है कैसे मंजिल, और कैसे उतरता है चांद जमीन पर, कैसे कभी लगता है स्वर्ग अगर है तो बस है यहीं पर, उसने बुलाया मुझे और समझाया मुझे, हम जो मिले हमें ऐसे ही मिलना था, गुल जो खिले उन्हें ऐसे ही खिलना था, जन्मों के बंधन जन्मों के रिश्ते, जब भी हम जन्मे तो गम यूं ही मिलते, कानों में मेरे जैसे शहद से गुलने लगे, कानों के दर जैसे आंखों में गुलने, ख्वाबों की दुनिया भी कितनी हसी और कैसी रंगी थी, ख्वाबों की दुनिया जो कहने को थी और कहीं भी नहीं थी, ख्वाब जो टूटे मेरे आंख जो खुली मेरी खोश जो आया मुझे मैंने देखा मैंने, वो जो कभी आया था नजरों पे छाया, जा भी चुका है और दिल मेरा है अब तन्हा तन्हा, ना तो कोई अरमा है ना कोई तमन्ना है और ना कोई सपना, अब जो मेरे दिन और अब जो मेरी रातें, उनमें सिर्फ आंसू है उनमें सिर्फ दर्द की रंज की बातें हैं, और पर याद मेरा अब कोई नहीं, मैं हूँ और कोई हुए प्यार की याद, मैं हूँ और कोई हुए प्यार की याद, मैं हूँ और कोई हुए प्यार की याद। Nice!